ಚಕ್ಷೋರ್ನಿಮಿಳಿತಂ ಜೇನ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಗುರವೇ ಗೌರಚಂದ್ರಾಯ ರಾಧಿಕಾಯ ವಿಸ್ತದಾಲಯೇ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣಭಕ್ತಾಯ ತದ್ಭಕ್ತಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ವಾಂಚಾಕಲ್ಪತರುಭ್ಯಶ್ಚ ಕೃಪಾಸಿಂಧುಭಯೇವ ಚ ಪತಿತಾನಾಂ ಪಾವನೇಭ್ಯೋ ವೈಷ್ಣವೇಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಹರಿಯದ್ವೈತ ಗದಾಧರ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಗೌರಭಕ್ತವೃಂದ ಬಲ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ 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 ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ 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 ಹರಿ ಹರಿ. ಸರ್ವಪ್ರಥಮ ಬರಿ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತಲೀಲಾ ಪ್ರಕೃಷ್ಣ ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಅಷ್ಟೋತ್ತರ ಸತ ಶ್ರೀ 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 ಮಾತು ಭಕ್ತಿ ಶ್ರೀರು ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಕಮಲಮಿ ಅನಂತ ಕೋಟಿ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಧನ್ಯವಾದ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ. ತತ್ಪಶ್ಚಾತ್ ಮೇರೆ ಶಿಕ್ಷಾ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತಲೀಲಾ ಪ್ರಕೃಷ್ಣ ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಅಷ್ಟೋತ್ತರ ಸತ ಶ್ರೀ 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 ಮಾತು ಭಕ್ತಿ ವೇದಾಂತ ಶ್ರೀಲ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಸರೋಜಮಿ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣೆ ಕರ್ತಾ. ಉಪಸ್ಥಿತ ವೈಷ್ಣವ ವೈಷ್ಣವಿ ಸಭಿಕೊಮ್ಮೆ ಯಥಾಯಥಿ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ. ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ. ಕಿಸ್ನೆ ಪ್ರಭುಪಾದ ಪ್ರಶ್ನ ಕರ್ತೆ ಹೇ ಜೋ ಗೃಹಸ್ಥ ಭಕ್ತ ಹೇ ಉಸ್ಕಾ ಕ್ಯಾ ಕರ್ತವ್ಯ ಹೋತಾ ಏಕ ಗೃಹಮೆಧಿ ಔರ್ ಏಕ ಹೋತಾ ಗೃಹವ್ರತ ಔರ್ ಏಕ ಗೃಹಸ್ಥ. ಗೃಹಮೆಧಿ ಮತಲಬ್ ಜಿಸ್ಕಿ ಮೆಧಾ ಮೇ ದಿಮಾಗ್ ಮೇ ಕೇವಲ ಘರ್ ಸಂಸಾರ ಹೀ ಬೈಠಾ ಹುವಾ ಹೈ. ಸವೇರೆ ಸೇ ತೇಲ್ ಹೈ ಕಿ ನಹೀಂ, ನಮಕ್ ಹೈ ಕಿ ನಹೀಂ, ಹಲ್ದಿ ಹೈ ಕಿ ನಹೀಂ, ಚಾವಲ್ ಹೈ ಕಿ ನಹೀಂ, ಆಟಾ ಹೈ ಕಿ ನಹೀಂ, ವೋ ಸವೇರೆ ಸೇ ಲೇಕರ್ ನಾ ರಾತ್ ಕೋ ಸೋನೇ ತಕ್ ಜಿಸ್ಕಿ ದಿಮಾಗ್ ಮೇ ಯಹೀ ಘೂಮತೇ ರಹತೇ. ಇಸ್ಕೆ ಸಿವಾಯ ಭಗವಾನ್ ನಾಮ ಕಾ ಕೋಯಿ ಚೀಜ್ ಹೈ ಜೋ ಯೇ ಚೀಜ್ ಕೋ ನಹೀಂ ಜಾನತಾ ಹೈ. ಇಸೇ ಜಿಸ್ಕಾ ದಿಮಾಗ್ ಮೇ ಏಕ್ ಖಾನಾ ಪಿನಾ ಸೋನಾ ಘರ ಗೃಹಸ್ಥಿ ಕೋ ಸಂಭಾಲನಾ ಇಸ್ಕೆ ಸಿವಾಯ ಜೋ ಔರ್ ಕುಛ ಜಾನತಾ ನಹೀಂ. ಕದಿ ಯೇ ಕೌನ್ ಹೈ, ಕದಿ ಗೃಹ ಮೇಧಿ, ಇಸ್ಕಾ ಮೇಧಾ ಮೇ ಕೇವಲ ಖಾನಾ ಪಿನಾ ಸೋನಾ ಔರ್ ಕುಛ ನಹೀಂ ಜಾನತಾ ಹೈ. ಬೋಲೆ ಗೃಹವ್ರತ ಕದಿ ಯೇ ಸಂಸಾರ ಕಾ ಕರ್ತವ್ಯ ಕೋ ಜೋ ಜೀವನ ಮೇ ಅಪ್ನಾ ವ್ರತಿ ಮಾನ್ ಲಿಯಾ ಯಹೀ ಹಮಾರಾ ಔರ್ ಕುಛ ಇಸ್ಕೋ ಉಪರ್ ಔರ್ ಕುಛ ಹೈ ನಹೀಂ. ಖಾನಾ ಪಿನಾ ಸೋನಾ ಪೈಸಾ ಕಮಾನಾ ಅಮರ ಜಾನಾ ಔರ್ ದಿನ ಮೇ ದೋ ಕಾಮ ಕರ್ನಾ ಔರ್ ರಾತ್ ಕೋ ದೋ ಕಾಮ ಕರ್ತೇ ಹುಯೇ ಅಪ್ನಾ ಪ್ರಾಣ ತ್ಯಾಗ ದೇನಾ ವಿಷಯ ಭೋಗ ಕರ್ನಾ ಪೈಸಾ ಕಮಾನಾ ಬೀವಿ ಬಚ್ಚೋ ಕೋ ದೇಖನಾ ಬಾಸ್ ಇಸ್ಕೋ ಹೀ ಜಿಸ್ನೆ ಅಪ್ನಾ ಜೀವನ ಕಾ ವ್ರತಿ ಬನಾ ದಿಯಾ ಹೈ. ಕದಿ ಯೇ ಗೃಹ ವ್ರತ ಹೈ ಕದಿ ಭಯ್ಯಾ ಗೃಹಸ್ಥ ಕೌನ್ ಹೈ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ಕಿಸಿನೆ ಪ್ರಶ್ನ ಕಿಯಾ ಪ್ರಭುಪಾದ ಗೃಹಸ್ಥ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕಾ ಕ್ಯಾ ಕರ್ತವ್ಯ ಹೈ. ಕದಿ ಗೃಹಸ್ಥ ಮತಲಬ್ ಕದಿ ಜಿಸ್ ಸಮಯ ಶ್ರೀ ನಾರದ ಜೀ ಕವಿ ಪಂಚ ಪಾಂಡವ ಘರ ಮೇ ಆಯ್ ಆಯ್ತ ಪಂಚ ಪಾಂಡವ ನೇ ನಾರದ ಜಿ ಕೋ ಸಿಂಹಾಸನ ಬೈಠಾಯಾ, ಚರಣ ಧ್ವಯ ಚರಣಾಮೃತ ಲಿಯಾ, ಉನ್ಕ ಆರತಿ ಕೋ ಉತಾರಾ ಉನ್ನೇ ಉತಾರ ಕರ್ಕೆ ನಾರದ ಜಿ ಕೋ ಪ್ರಶ್ನ ಕರ್ತೆ ಹೈ ಪಂಚ ಪಾಂಡವ. ಕದಿ ಪ್ರಭು ಅಭಿ ಹಮ್ ಪಾಂಚ ಪಾಂಚ ಭಾಯಿ ಅಭಿ ಹಮಾರಿ ಶಾದಿ ಹೋ ಗಯಿ, ಬಚ್ಚೆ ಭೀ ಹೋ ಗಯೆ, ದ್ರೌಪದಿ ದೇ ಹೈ ಹೈ, ಪಂಚ ಪಾಂಡವ ಕಾ ಅಲಗ ಅಲಗ ಪತ್ನಿ ಹೈ, ಅಲಗ ಅಲಗ ಪತ್ನಿಯಾ ಹೈ. ಅಭಿ ಹಮ ಗೃಹಸ್ಥ ಧರ್ಮ ಮೇ ಪ್ರವೇಶ ಕಿಯಾ, ಅಭಿ ಆಪ್ ಕೃಪಾ ಕರ್ಕೆ ಬತಾವೋ ಹಮ ಘರ್ ಮೇ ರಹ ಕರ್ಕೆ ಇಸೆ ಕೌನ್ ಸಾ ಕಾಮ ಕರೆ ಜೋ ಘರ್ ಮೇ ರಹತೆ ಹುಯೆ ಭೀ ಹಮಾರಿ ಸಂಸಾರ ಸೇ ಉದ್ಧಾರ ಹೋ ಜಾಯೆ. ತಬ ನಾರದ ಜಿ ಕಹತೆ ಹೈ ಬೋಲೆ ಗೃಹೆ ಉಪಸ್ಥಿತ ರಾಜನ್ ಕ್ರಿಯಾ ಕುರ್ಬನ್ ಯಥಾಚಿತಾ ವಾಸುದೇವ ಅರ್ಪಣ ಸಖ್ಯಾ ಉಪಾಸೀತ ಮಹಾಮುನಿ. ಕದಿ ಜೋ ಘರ್ ಮೇ ರಹತೆ ಹುಯೆ ಹೈ ಔರ್ ಧರ್ಮಪೂರ್ವಕ ಅಪ್ನಾ ಸಂಸಾರ ಗೃಹ ಗೃಹಸ್ಥಿ ಕರೆ ಐಸೆ ನಹೀಂ ಸಂಸಾರ ಮೇ ರಹತೆ ಕರ್ತೆ ಚೋರಿ ಗುಂಡಾಗಿರ್ತಿ ಔರ್ ಉಲ್ಟಾ ಪುಲ್ಟಾ ಕಾಮ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಹೈ. ಬೋಲೆ ನಹೀಂ ಗೃಹ ಉಪಸ್ಥಿತ ರಾಜನ್ ಕ್ರಿಯಾ ಕುರ್ಬನ್ ಯಥಾಚಿತಾ ಧರ್ಮಪೂರ್ವಕ ಅಪ್ನಾ ಜೀವನ ಕೋ ನಿರ್ವಾಹ ಕರೆ ಔರ್ ವಾಸುದೇವ ಅರ್ಪಣ ಸಖ್ಯಾ
और जो कुछ करे ना सब कुछ ठाकुर जी के लिए करे, सब कुछ ठाकुर जी के लिए करनी चाहिए, ठाकुर के सिवाय और किसी के लिए कुछ भी नहीं करनी चाहिए, सब कुछ ठाकुर जी के लिए करे। कोई बोलेगा हम तो गृहस्थ है, हमारा बीवी है, बच्चे है, संसार है, दुनियादारी, पैसा कमाना पड़ता है, हम थोड़ी साधु संत है, हैं हम थोड़ी साधु संत दिन भर भगवान को भक्ति को लेकर दिन भर रहेंगे, हम तो अपने घर के संसार का काम करना पड़ता है ना। कहते सब कुछ करो लेकिन उसके अंदर में भगवान को लेकर करो। एक उदाहरण देकर समझाए, हम जो कुछ करते हैं काय मान और वाक्य, काय मान और वाक्य ये तीनों से सारे काम करते हैं, तीनों से सब काम करते हैं, इसलिए इसको कैसे हम भगवत समर्पित करें। एक उदाहरण देकर समझाए, जैसे कि कोई एक व्यक्ति था जो बहुत घी पीता था और उसको घी पिए बगैर रह नहीं जाता है। अब ये घी पीते उसको पेट हो गया पतला हो गया, तो अब इसको पेट में घी सूट नहीं करता, घी पियो तो पेट पतला हो जाता है। किसी अच्छे डॉक्टर के पास में गया, बोले डॉक्टर साहब घी तो मेरे बहुत बढ़िया लगता है लेकिन घी मेरे पेट में पच नहीं रहा है, इसलिए अभी कोई दवा तो, लेकिन घी नहीं छोड़ सकता, घी तो मैं पीऊँगा, ऐसे के उपाय बताओ। डॉक्टर ने कहा देखो तुमको घी छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं, एक पुड़िया देता हूँ, पहले जैसे डायरेक्ट घी को पी लेता था ना, अभी पीना नहीं, ये पुड़िया को साथ में घी को मिला देना और उसको चाट चाट देना है, जिसमें खट्टा मीठा नमकीन है। पहले डायरेक्ट घी खा लेते थे इसलिए पेट में हजम नहीं होता था, लेकिन जो पुड़िया को मिला कर चाट कर खाए ना, मुँह से लाल निकली, जब लाल निकली जो घी उसको पेट में अपचय का कारण करता था, वही घी अभी पेट में पचने का काम शुरू कर दिया। इसलिए कहते ये संसार चक्कर में हम क्यों भटक रहे हैं, बोले कर्म चक्र है, इस जीवन में जो कर्म करेंगे इसको लेकर दूसरे जीवन में जो कर्म फिर तीसरे जीवन में जो कर्म चौथे जीवन में, हम ऐसे ही संसार में हम भटक रहे हैं जन्म मृत्यु का चक्कर में। यदि यही घी मतलब होता है कर्म है, हम कहते ना कर्म करो, लेकिन कहते यज्ञार्थात कर्मन अन्यत्र लोकायम कर्मन, भगवान को छोड़कर कोई भी कर्म करोगे ये कर्म बंधन में फंसोगे। हम इस कर्म बंधन में ही संसार में भटक रहे हैं। क्या करना पड़ेगा, घी लेकिन पीते अपच हो रहा है, अपच मतलब होता है जन्म जन्मांतर के जो दुख कष्ट कर्म की वजह से भोग रहे हैं। अच्छे किसी डॉक्टर के पास मिले, डॉक्टर कौन है, सदगुरु दे, अभी तो कर्म को छोड़ नहीं सकते, खाना भी छोड़ सकते, चलना छोड़ सकते, श्वास लेना भी कर्म है, इसके बगैर तो रह नहीं सकते, लेकिन डॉक्टर ने क्या बताया, देखो घी पियो कोई बात नहीं, कर्म करो, लेकिन एक पुड़िया देता हूँ, ये पुड़िया को उसमें मिला दो। कहते ये कौन सा पुड़िया, मतलब भक्ति की पुड़िया, बस तो खूब कमा पैसा के बाद कुछ नहीं होता है, लेकिन पैसा लक्ष्मी ये कमा रहे हो, पैसा इसीलिए कमा रहे हैं ठाकुर की सेवा में लगी, बस भक्ति हो गया है। रोज बढ़िया बढ़िया खाना बनाओ, जैसे रजनी सिद्धि बनाती है, पराठा है, और क्या क्या प्रसाद बनाती है, इसलिए रोज बढ़िया बढ़िया प्रसाद बनाओ, लेकिन क्यों, हाँ बोले किस लिए पराठा बना रहे हो, किस लिए खाना रोज से ही बना रहे हो, बोले भगवान को भोग लगेंगे इसलिए बना रहे, घर को बढ़िया से साफ सुथरा करो, बोले क्यों, बोले ये भगवान का मंदिर है, बच्चों को प्यार दो, बच्चों को हाँ प्यार करो, बोले क्यों, बोले ये कृष्ण भक्त है, बड़ा बनाकर भगवान की भजन करेगा, स्नान करो बढ़िया कपड़ा पहने, बोले क्यों, बोले गंदे कपड़े से हम ठाकुर पर सेवा कैसे कर सकते हैं, अच्छे कपड़े पहन के तो ठाकुर पर सेवा करनी चाहिए ना, इसलिए करो वही सब कुछ, लेकिन उसके क्या करो, भगवान को सेंटर बना दो, भगवान का सेंटर बना कर करेंगे ना, बस वो मुक्त संग समाचारित देखने के लिए यद्यपि लगता है ये कर्म है, लेकिन ये कर्म नहीं, ये भगवान की भक्ति हो जाएगी, इसलिए मुक्त संग समाचार, उसका फल क्या है,
मतलब भगवत प्राप्ति। इसलिए यहाँ पर कोई प्रश्न करता है गृहस्थ का क्या कर्तव्य है, कद निज सुखर जन्य जतन कर ले भोगी गृहव्रत होए परिवे है। गृहस्थ का क्या कर्तव्य है, अगर जो व्यक्ति अपना सुख के लिए यत्न करता है, मैं कैसे खाऊंगा, मैं कैसे पहनूंगा, मेरे बच्चे कैसे बढ़िया रहेंगे, केवल मैं करता है ना, बकरी मैं करता है, इसलिए मरता है, इसलिए मैं नहीं करनी चाहिए। इसलिए कहते जो अपना सुख के लिए यत्न करता है वो क्या है, मतलब गृहव्रत, गृह ही इसका जीवन का व्रत हो गया है। लेकिन कृष्ण सेवार जन्य निखिल प्रयास कर ले मंगल हवे, लेकिन जिसका सारे चेष्टा, क्यों, कृष्ण सुख है, गुरु वैष्णव का सुख के लिए जो सारे चेष्टा करते हैं, बस इसी से हमारी मंगल है। जरा स्त्री पुत्र गृह आत्मीय सज्जन सब छे सर्वत भावे अनुखर कृष्ण भजन कर छेन तादिग के नाना भावे सहाज्य बा सेवा करिवार जने गृहस्थ भक्तगण अनुखन जत्न पर थाजबेन। प्रभुपाद कहते हैं गृहस्थ का क्या कर्तव्य, इसलिए महाप्रभु ने बोला था हमें दो काम करने चाहिए, बोले वैष्णव सेवन नाम संकीर्तन दुई कर शीघ्र भावे श्री कृष्ण चाहे, एक तो वैष्णव का सेवा करो, दूसरा ही भगवान का नाम कीर्तन करो। इसलिए यहाँ प्रभुपाद कह रहे हैं जो साधु लोग वैष्णव सेवन, बोले जो साधु लोग अपना स्त्री पुत्र गृह आत्मीय सज्जन ये सबको छोड़ करके सर्व संपूर्ण रूप में जो वैष्णव लोग हर समय कृष्ण भजन कर रहे हैं, तहा दिग के नाना भावे सहाय करवा सेवा करवार जन गृहस्थ भक्त अनुग्रह जतन था कि भाई उनको कैसे हम मदद करें, जो सब छोड़ करके साधु बने हैं, जो व्यक्ति हर समय भगवान की सेवा कर रहे हैं, गृहस्थ का धर्म है, हम कैसे उनकी सेवा में अनुकूल करें, कैसे उनका हम मदद करें, हैं वो ठाकुर की जो सेवा हर समय करते हैं उनको कैसे हम मदद करें। तबे गृहस्थ गणे मंगल हवे संसार आसक्ति से मिला, गृहस्थ भक्तों का कम मंगल होगा जब हर समय वैष्णव सेवा करने के लिए ठाकुर की सेवा करने के लिए हर समय यत्नशील होते हैं, जो करते हैं उनको जो मदद करते हैं, करने पर क्या होगा उसको धीरे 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 संसार प्रति जो माया के प्रति जो आसक्ति वो धीरे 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 खत्म होते जाएगा। जरा पारमार्थिक गृहस्थ अर्थात गृहस्थ वैष्णव तारा निजेर स्त्री पुत्र कन्यार्जने जरूर प्रचुर परिश्रम करें तद्रूप हरि सेवार जन्य हो प्रचुर चेष्टा करे थाकें। कहते हैं एक तो होता है गृहस्थ है जो पारमार्थिक गृहस्थ, पारमार्थिक गृहस्थ मतलब जो हर समय परम अर्थ जो भगवान की सेवा के लिए जो हर समय चेष्टा करता है, जो ऐसे जो पारमार्थिक गृहस्थ है वह गृहस्थ जो वैष्णव है, जैसे अपना स्त्री पुत्र परिवार के लिए क्या करते हैं दिन भर उसके लिए चेष्टा करते हैं, कैसे अपना स्त्री पुत्र परिवार को हम मेंटेनेंस करेंगे, उनकी रक्षा करेंगे, उनको भरण पोषण करेंगे, कद ऐसे ही हरि सेवा के लिए भी ये लोग प्रचुर चेष्टा करते हैं, जैसे अपना संसार के लिए करते हैं ऐसे ही भगवान की सेवा के लिए वैष्णव की सेवा के लिए भी ऐसे चेष्टा करते हैं। निज स्त्री पुत्र कन्या प्रवृत्ति भगवत भक्तजन करछ जान ले तादरे पोषण करें, स्त्री निज स्त्री पुत्र कन्या प्रवृत्ति भगवत भक्तजन भक्तजन करछ जान ले तादर पोषण करें नतुबा दूध कला दिए साप पोषण करें ना तादर संग प्रतिकूल का भक्ति बाधक जने तफात भई जान। कहते जो एक गृहस्थ भक्त है, देखो अच्छी बात बता है, जैसे गृहस्थ भक्त है सही गृहस्थ भक्त है, जब देखते हैं मेरे जो स्त्री है, मेरे जो पुत्र है, मेरे जो बेटी है, मेरे जो परिवार है, ये क्या कर रहे हैं, भगवान की भक्ति कर रहे हैं, भगवान की ये भजन कर रहे हैं, जब भजन कर रहे हैं
तब उसको क्या करनी चाहिए, तब भी अपना स्त्री पुत्र परिवार को भरण पोषण करनी चाहिए जब ये सबके सब भगवान के भजन कर रहे हैं। अगर उसको पता चले भैया कोई भी भक्ति भक्ति भजन भजन से इनके कोई मतलब नहीं, कहते उनको भरण पोषण करना मतलब होता है सांप को दूध कला देकर पोषना, समझ रहे हो, जो सांप है उसको दूध और केला खाता है, दूध में केला मिलाकर सांप को दूध, लेकिन उसको भरण पोषण करना मतलब एक दिन वो उसको काट खाएगा, जो सांप काट खाएगा, समझ रहे हो। इसलिए यहाँ कह रहे हैं जो सही वैष्णव है वो देखता है मैं जो इनके लिए संपूर्ण अपना एनर्जी दे रहा हूँ स्त्री पुत्र परिवार का प्रति, ये क्या भगवान की भक्ति कर रहे हैं? अगर भक्ति कर रहे हैं, अगर उनके लिए आप चेष्टा करो तब तो उनके लिए करना सार्थकता है। अगर वो भक्ति भक्ति नहीं कर रहे, हम दिन भर उनकी सेवा में लगे हुए, इसका मतलब क्या है? सांप को दूध पिला देकर पोषना है मतलब बेकार है, एक दिन वही तुम्हें डांस करके खा जाएगी, क्योंकि हम जो जितने चेष्टा कर रहे हैं हमारी सब चेष्टा व्यर्थ हो जाएगी, सब चेष्टा व्यर्थ हो जाएगी। इसलिए ये देखनी चाहिए परिवार भक्ति कर रहेगी नहीं, तब जब इनकी सेवा करेंगे सबके सब भक्त सेवा हो जाएगा, वैष्णव सेवा हो जाएगी। तादर संग प्रतिकूल वा भक्ति बाधक जन तपात हो जाए, अगर परिवार लोग भक्ति नहीं करते हैं फिर क्या करनी चाहिए, कहते उनको भक्ति के प्रतिकूल जान करके उनसे तफात रहनी, तफात समझ तो उनसे दूर रहनी चाहिए। कहते आमी जखन प्रभु शास्ते चाही अन्य ऊपर प्रभुत्व करते चाही तखन ही माया प्रकृति वसूत हो या पड़ी, जिस समय हम स्वयं को प्रभु मानने लग जाते हैं, हम स्वयं प्रभु है, इसको सजना चाहते हो दूसरों के ऊपर में प्रभुत्व, मतलब प्रभुत्व समझ दूसरों के ऊपर में दबाव, हाँ दबाव डालते हो उसी समय माया बा प्रकृति वसूत हो पड़े, तभी हम माया में वसूत हो जाते हैं, वर्तमान विपन्न मान हो जाते हैं, एकमात्र मंगल कर कृत हो चे यही जे संसार यही जे बुका मेरी हाथे पड़े सी ताहे तो उधार लाभ करे कृष्ण संसार प्रविष्ट हुआ। कदि अभी हमारी परम कर्तव्य क्या है, हमारी परम कर्तव्य एवं हमारे मंगल कैसे होगा, बोले मंगल हमारे तभी होगा हैं, मंगल तभी होगा कदि बुका मेरे हाथ पड़े सी ताहे तो उधार लाभ कृष्ण संसार प्रविष्ट हुआ दरकार, अगर तभी होगा ऐसे जो संसार है जिसमें भगवान की भक्ति भजन पूजा पाठ कुछ नहीं है, हैं उनके यहाँ से निकल करके हमें क्या करनी चाहिए, कृष्ण का संसार में प्रवेश करनी चाहिए। निष्कपटे गुरुपाद पद्म आश्रय कर ले ही संसार है तो उधार लाभ है, जब हम निष्कपट रूप में गुरु वैष्णव के चरण में शरणागत होते हैं तभी संसार से हमारी उद्धार हो गया, तभी हमारा नहीं तो कोई हमारी उपाय है नहीं, जे गुरुदेव कृपा संसार तक उद्धार पावा जाए से गुरु अभक्त अन्याय विलासी कर्मी छलनामय प्रपंच नास्तिक निर्वृत ज्ञानी बा योगी होते पारे ना। यहाँ पर कह रहे हैं हमें सदगुरु के चरण में आश्रय ग्रहण करते हुए क्या करनी चाहिए, संसार से उद्धार होनी चाहिए। अभी ऐसे जो गुरु कैसे होनी चाहिए, कहते ये भी तो जिस गुरु की चरण में शरणागत होंगे वो तो सचमुच से तो गुरु होनी चाहिए ना, इसलिए कहते जो अभक्त है, हैं हमारे देश में ऐसे कुछ गुरु है जो हमारे गांव में आते हैं ना सब चेला चापट लेकर बैठेंगे और गुरु भी गांजा फूंकेंगे और एक साथ में सब चेले बैठ कर गांजा फूंकेंगे, और बंगाल में कभी कभी ऐसे गुरु है बोले आज गुरु जी आए सबसे बढ़िया माछ उनको खिलानी चाहिए, गुरुजी को मछली बना करके वहाँ खिलाते हैं, गुरुजी को मछली भेंट देते हैं, कहते ऐसे गुरु अगर होगा तो फिर जीव का कल्याण कैसे होगा, इसलिए कहते गुरु कैसे होनी चाहिए, वो गुरु कैसे होनी चाहिए, अभक्त नहीं हो तो सचमुच से भगवान की भक्ति करते हैं, अन्य अभिलाषिता नहीं हो, जिनके हृदय में कृष्ण सेवा को छोड़कर कोई इच्छा नहीं हो, कर्मी नहीं हो और वो छलनामय मतलब कपट युक्त नहीं हो,
नास्तिक ही नहीं हो, और जो गुरुदेव भगवान को निराकार निर्विशेष ज्योति स्वरूप मानते, ऐसे गुरु नहीं हो, योगी नहीं हो, क्या होनी चाहिए? भगवान की भक्त होनी चाहिए। इसलिए परम पुरुष भगवान ही सर्वत भावी भक्ति विशिष्ट नाले की कह प्रकृत गुरु होते पारे। गुरु का वास्तव लक्षण क्या है? गुरु का वास्तव लक्षण वो है जो संपूर्ण रूप में भगवान की भक्ति व भगवान का भक्त होनी चाहिए, तभी वही वास्तव रूप में गुरु है। गृहस्थ व वैरागी प्रत्येक रही गुरु सेवाई प्रदान कर्तव्य, और गृहस्थ हो नहीं त्यागी हो उनका परम कर्तव्य क्या? बल गुरु जी की सेवा करो। श्री गुरुदेव श्री मुख विगलित हरि कथा सेवन मुख करने पहुँच ले चक्षुर अज्ञान तिमिर विद्रुत है, तखन चक्षु निर्मल है एवं से निर्मल चक्षुते कृष्ण दर्शन होते पारे। कहते हमें कृष्ण दर्शन कैसे मिलेगा? बोले कृष्ण दर्शन हमें तभी मिलेगा, श्री गुरुपाद पद्म का जो मुख निश्रित जो भगवत कथा है वो भक्त कथा कैसे? बल जिस कथा में सेवन मुखी वृत्ति है, हम भगवान की कैसे सेवा कर सके, भगवान कैसे भक्ति कर सके, जब कान में भगवत कथा रूपी अमृत कान में प्रवेश करेगा क्या होगा? तभी हमारी अज्ञान दूर होगा एवं हमारा जो चक जो आँख है तभी निर्मल हो जाएगा। फिर हमें पता चलेगा भैया सही क्या चीज और गलत चीज क्या है, तब ये चीज हमें पता चलेगा। और जितने हमारे हृदय में अज्ञान है वो सारे अज्ञान दूर हो जाएगा, फिर हम निर्मल आंखों से फिर ठाकुर जी को दर्शन कर सकते हैं। अमार प्रभुत्व इच्छा अमार सर्वनाश कारण, यहाँ कह रहे हैं कभी भी प्रभुत्व मतलब स्वयं प्रभु साधना नहीं, हम कोई प्रभु नहीं, हम कौन है? भगवान की सेवक है। जीवन स्वरूप कृष्ण नित्य दास, कभी स्वयं कृष्ण सजने मत जाया करो, नहीं हम ही खाएंगे हम ही पिएंगे हम ही पहनेंगे, भगवान गुरु गुरु कौन होता है? कहते नहीं, ऐसे कभी बुद्धि या दुर्बुद्धि कभी नहीं आनी चाहिए। कहते सर्वनाश का कारण यदि स्वच्छाए श्रेय पथे चलते है संसार करते दौड़ाई संसार निजे व्यस्त हो तबे त्रिताप ज्वला अनिवार्य। यहाँ पर कहते यदि स्वच्छाए प्रेय पथ चलते जाए, कहते दो रास्ता है, कहते एक श्रेय और एक प्रेय, कहते श्रेय किया प्रेय किया, कहते श्रेय होता है यद्यपि अभी देखने के लिए अच्छा नहीं दिखता है कष्ट दिखता है लेकिन भविष्य में जो हमें अच्छा देने वाला है, लेकिन प्रेय किसको कहते हैं? अभी तो बढ़िया लग रहा है लेकिन बाद में वो दुख का कारण होता है। जैसे समझो सवेरे उठ करके एक भक्त करके नहा धोकर तिलक लगा कर क्या करता है? ठाकुर जी को आरती उतारता है, ठाकुर जी को आरती करता है, ठाकुर जी को आरती उतारता है, भगवान की सेवा करता है, भगवान का नाम जप करता है, लगता है जैसे अरे तुम सवेरे सवेरे उठ करके अभी ठंडा का समय है रजाई ओढ़ करके सोनी चाहिए, उसी समय उठना पड़ता है, उठ करके फिर स्नान करो तिलक लगाओ फिर ठाकुर जी आरती करो तुलसी भर करो फिर गीता पढ़ो भगवत पढ़ो फिर जय ध्वनि, तो अरे इतना कष्ट कौन करता है? इतना कष्ट कौन करता है? इसलिए लगता है ये कष्ट है, लगता है जैसे ये लगता है जैसे परिश्रम है लेकिन इसका फल क्या है? इसका फल मधुर, इसका फल मीठा है। एक दिन भगवत धाम में जाओगे, जन्म मृत्यु दुख कष्ट चिरकाल के लिए उद्धार होगे, आनंद आनंदमय प्रभु को धाम को तुम भगवत भक्ति भगवत धाम को प्राप्त करोगे। कभी ये श्रेय पथ बोले प्रेय पथ क्या है? अभी तो बड़ा मधुर लग रहा है, जैसे बच्चे लोग खेलने कूदना तुमको अच्छा लगता है, पढ़ना थोड़ी अच्छी लगता है, पढ़ाई तो अच्छी नहीं लगता है परिश्रम करना, लेकिन खेल कूद तो बच्चों की ओर पढ़ता है, लेकिन अगर ऐसे समय बिताओगे तो क्या होगा? जिंदगी भर बर्बाद जाएगी। उसी तरह सोते रहो 10 बजे तक ले जाए से निकल निकल इच्छा नहीं करता है,
कोई भक्ति भक्त से कोई मतलब नहीं, भजन से कोई मतलब नहीं, खाओ पियो मस्त। इसको कहते हैं ये प्रिय प्रत, ये लगता है पहले मीठा लगता है लेकिन इसका परिणाम क्या है, परिणाम भयावह है। यदि स्वच्छता प्रेय पद चलता है, संसार करते दौड़ाई, संसार निये व्यस्त है, तब तृतव चलाए अनिर्भर्य। क्या होगा इसको द्वारा दिन भर अपना घर गृहस्थी, जिसमें जिस घर गृहस्थ में कोई भजन भजन का कोई मतलब नहीं, इसी के लिए दिन भर भाग रहे हैं, इसको पीछे दिन भर दौड़ रहे हैं, दिन भर अपना संसार को लेकर के पड़े हुए हैं। कहते भैया फिर तो जन्म जन्मांतर के संसार में तुम भटकते रहोगे, भगवान की भक्ति छोड़ करके अगर दिन भर यही करते हो तो आध्यात्मिक आदिदैविक आदि भौतिक ये झोला में फिर तो पड़ते रहो, उधार नहीं होगा। सूत्रा मन कथा वो मन धर्मी लोकेर कथा ना सुने, जरा सर्वज्ञ भगत वसवा करें, तादर उपदेश सर्वत भावे श्रवण करा कर्तव्य। इसलिए कुछ लोग है ना, अरे क्या सवेरे उठो तिलक कंठी लगाओ माला जप करो भगवान की भक्ति करो, सब बेकार चीज है। अरे मन जैसे चाहता है वैसे करो, अपना मस्ती में रहो, ऐसे भक्ति भक्ति किया सब। तो बात कह रहे हैं अगर ऐसे जो व्यक्ति है हैं, जो मन धर्मी लोगों का अगर इनकी बात सुनोगे तो क्या होगा, जरूर तुम्हारी ये जीवन का सर्वनाश हो जाएगा। इसलिए क्या करने, जरा सर्वगण भगवत सेवा करें, हैं जरा हर समय भगवान की भक्ति भगवान का भजन करते हैं, उनका उपदेश को सर्वत रूप में श्रवण करो, करो तो क्या होगा, बस एक दिन तुम भगवत प्राप्ति भगवत दर्शन पा करके ये जीवन को तुम धन्य बना सकोगे। इसलिए ऐसे व्यक्ति का बात मत सुन, जैसे बच्चे अरे क्यों पढ़ोगे, पढ़कर क्या होगा, खेलो कूदो फुटबॉल खेलो क्रिकेट खेलो खेलो कूदो दो यार दोस्त के साथ में, अरे इतने परिश्रम क्यों करेगी, दिन रात पढ़ोगे पढ़ोगे। लेकिन ऐसे जो बच्चे बोलते हैं वो थोड़ी कल्याणदायी है, वो तो बच्चे का सर्वनाश कर दिया। लेकिन पिता माता उसको डांट, नहीं पढ़ो स्कूल जाओ सवेरे उठो, हैं सवेरे उठो अपना सवेरे उठ करके क्या करो, अपना पढ़ाई करो, पेपर आ रहा है, हैं पेपर आ रहा है, इसलिए अगर जीवन में एक बार पढ़ लोगे तो जिंदगी भर तुम्हारी बन जाएगी, हैं जिंदगी भर तुम्हारी अच्छा बन जाएगा। इसलिए वो लगता है तो कष्ट है लेकिन उसका परिणाम क्या है, मीठा फल है। इसलिए पहले क्या करनी चाहिए, उसी तरह जो भक्ति हमें लगता है साधन भगवान की कष्ट करेगी, कहीं उसका जो फल है ना बड़ा मीठा फल है, इसका है बड़ा मीठा फल है। इसलिए हमें गृहस्थ बन करके क्या करनी चाहिए, सद गृहस्थ बन करके शुद्ध रूप में भगवान की भक्ति को साथ में हमें सारे काम करनी चाहिए। ठीक है, पिताई गौर प्रेमानंदे मैं छागल दुर्भ्य कृपा सिंधु पतितानं पावने वैष्णव नमो नमः।